नमस्कार दोस्तों, माय जुगाड़ चैनल में आपका स्वागत है। ये HP का 1136 प्रिंटर है जो कि डेड है। आप देख रहे हैं यहाँ मेरा पावर केबल में 178 वोल्ट आ रहा है। इसको लगाने के बाद प्रिंटर ऑन नहीं हो रहा। यहाँ स्विच को ऑन ऑफ करने के बाद ही इसमें कुछ भी नहीं आ रहा, जो कि प्रिंटर बिल्कुल डेड है। इसके बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ किस तरह से इसको हम रिपेयर करेंगे। सबसे पहले हम पावर केबल को निकाल लेंगे इसमें से और प्रिंटर का पैनल खोलेंगे, साइड पैनल जिधर पावर बोर्ड लगा हुआ है। ये साइड पैनल खोल लेंगे, इधर पावर बोर्ड लगा हुआ है मेरा। अब इसमें से हम पावर सप्लाई को, पावर बोर्ड को बाहर निकाल लेंगे। तो पावर बोर्ड निकालने के लिए हमें इसका आगे का भी पैनल खोलना पड़ेगा और बैक साइड का भी पैनल खोलना पड़ेगा, तब जाकर पावर बोर्ड इसमें निकलेगा। इसका दोनों साइड पैनल खोल लेंगे, उसके बाद आगे का पैनल खोलेंगे। साइड पैनल खोलने के बाद इसका आगे का पैनल खोलेंगे, उसके बाद पावर बोर्ड इसमें से निकलेगा। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे 2 स्क्रू है। इसको खोलने के बाद पावर बोर्ड को बाहर निकालेंगे, ये सब खोल के। सारे केबल को अच्छे से डिस्कनेक्ट कर लेंगे इसमें से। ये रहा मेरा पावर बोर्ड, इसको हम बाहर निकाल लेंगे। इसका पावर सप्लाई को मैंने निकाल लिया। मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी रेंज पे रखेंगे, उसके बाद चेक करेंगे मेरा फ्यूज सही है या खराब। मेरा फ्यूज ख़राब है, इसका मतलब आगे कुछ शॉर्टिंग है। हम चेक करेंगे क्या सामान इसमें शॉर्ट है। आप देख रहे हैं यहाँ कुछ भी शॉर्ट नहीं बता रहा है, कहीं फिर भी मेरा पावर ऑन नहीं हो रहा है। सिर्फ मेरा यहाँ फ्यूज ओपन बता रहा है। तो फ्यूज को निकाल कर फिर से चेक कर लेंगे। फ्यूज मेरा ख़राब है इसमें। मैं आपको जूम कर दिखा रहा हूँ। इसमें ये कंडेंसर जो बड़ा वाला, इसमें छेद हो चुका है, मतलब ये कंडेंसर मेरा ख़राब है, इसी के कारण फ्यूज उड़ा होगा। तो ये कंडेंसर को पहले चेंज कर लेंगे, उसके बाद फ्यूज लगाकर चेक करेंगे मेरा पावर ऑन हुआ या नहीं हुआ। इसको निकाल कर चेंज कर लेंगे। ये मेरा 56 mAh 400 वोल्ट का कैपेसिटर है, जिसमें छेद हो चुका ऊपर से।
ये इसमें हम लगा रहे हैं। अब फ्यूज को भी इसमें लगा लेंगे। उसके बाद पावर देखिए इसमें हम चेक करेंगे कि मेरा पावर ऑन हुआ, पावर बोर्ड ऑन हुआ या नहीं। उसके बाद हम फिर प्रिंटर में इसको लगाएंगे। मीटर को डीसी 500 वोल्ट रेंज पे रखेंगे। उसके बाद चेक करेंगे इसमें पावर देके। यहाँ मेरा 24 वोल्ट आना चाहिए, आ रहा है मेरा 23 वोल्ट, 24 वोल्ट आ रहा है। मतलब मेरा पावर सप्लाई ओके हो चुका है। अब इसको प्रिंटर में लगाने पे प्रिंटर ऑन हो जाएगा।